हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों आज हम आपको फिलिप्स TAV5257 का ऑडियो टेस्ट कराएंगे। इससे पहले वाले शॉट में हमने इसके बारे में आपको डिटेल पे बताया था, फीचर्स के बारे में। आज इसका हम ऑडियो टेस्ट करेंगे। दोस्तों इस मॉडल का टोटल पावर आउटपुट 50 वॉट्स का है। अगर आपको इसका डिटेल पे ऑडियो टेस्ट देखना होगा तो आप हमारे मेन चैनल पर जाकर देख सकते हैं। हमारे मेन चैनल का नाम है एके टैग। चलिए इसका ऑडियो टेस्ट करते हैं। प्लीज आप लोग अपने हेडफोन्स का यूज करिए। कि जब मैं उससे आगे बढ़ गया था आशिकी में, यानी जिंदगी को ले रहा मजाक ही में। नहीं मेरे कोल कोई दवा सोनिए, इश्कां दे रोग ना तू ला सोनिए। आया मुंड तेरा देसी कलाकार, तेनू देखे मेरी कार। तो दोस्तों कैसी लगी आपको इसकी ऑडियो, बताएगा मुझे कमेंट करके। अगर आपको हमारा एक्सपीरियंस जानना होगा तो मेन चैनल पर इसका डिटेल ऑडियो टेस्ट देख लीजिएगा। बाकी अगर ये शॉट आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।